अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे दोस्तों, आज हम सुजुकी बलिनो के मैप सेंसर के बारे में पढ़ेंगे। उसके डायग्राम पेन आउट मैं आपको समझाऊंगा। तो जैसे कि आपको पता है कि मैप सेंसर किधर लगा होता है, ठीक है। काम भी सबको पता है कि काम कैसे करता है, ठीक है। मैप सेंसर में 3 तारें होती हैं जी, 3 तार वाला मैप सेंसर है। और इसके दो तारें इसकी 26 पिन में आती है, 22 पिन में आती हैं, सॉरी 22 पिन। इसी तरह बाईस पिन ग्रिप, ये डाउन साइड है जी, ठीक है जी। मैप सेंसर का ग्रिप इस तरह 3 तार वाला है जी, ठीक है जी। एक एक दो 3 मैप सेंसर। मैप सेंसर 3 तार वाला मैप सेंसर है जी। इसके 1 नंबर पे लगा होता है जी E2, E2। 2 नंबर पे होता है जी PM, टोयोटा में PIM, सुजुकी में PIM कैसे PM। और 3 नंबर पे आता है जी VCC, ठीक है जी। अब जैसे कि पहले आप देख चुके हैं उसके TP में और एयर क्लीनर सेंसर में कि 22 पिन में डाउन साइड 6 नंबर पे आता है जी E2, ये आ गया जी 1 नंबर पे, ठीक है। और 22 पिन में अप साइड 4 नंबर पे आता है जी PM, ये वायर आएगी जी 2 नंबर पे, ठीक है जी। ये वायर 2 नंबर पे आ गई। और 3 नंबर वायर आती है जी 26 पिन में। छब्बीस पिन ग्रिप है जी, 26 पिन अप 9, ठीक है जी। अप साइड और डाउन साइड
VCC की वायर 26 पिन में अप साइड 3 नंबर पे है जी। VCC और ये वायर ऐसे आके 3 नंबर पे लगेगी। ठीक है जी। सुजुकी बलिनो का मैप सेंसर 1 नंबर E2 है जी, 2 नंबर PM है, 3 नंबर पे VCC है। E2 22 पिन में डाउन साइड 6 नंबर है जी, और PM अप साइड 22 पिन में अप साइड 4 नंबर पे है जी, और VCC जो है वो 26 पिन में अप साइड 3 नंबर पे है जी। ठीक है दोस्तों, बहुत शुक्रिया जी। ये मैप सेंसर का ग्रिप जी, बलिनो 1.3 पाकिस्तानी। ये इधर अर्थ वाली तार आती है और साथ पर्च कंट्रोल वॉल लगा है, उसके सनलाइट। ये मैप सेंसर की तारें कटी हुई हैं। ठीक है जी। ये मैप सेंसर का ग्रिप है 1 2 3। ठीक है जी। इसकी वायर थोड़ी आगे पीछे हैं। ये ग्रिप किसी और मॉडल का है, लेकिन हम इसमें लगाएंगे। इसके 1 नंबर पे आता है जी E2। मैं आपको पहले बता चुका हूँ। E2 इसका E2 लगेगा जी मैप सेंसर का 1 नंबर, और ECM में 22 पिन में, ये 22 पिन है जी। इस साइड से हम शुरू करेंगे। 22 पिन में डाउन साइड 1 2 3 4 5 6 नंबर, 1 2 3 4 5 6 नंबर। ठीक है जी। ये 1 नंबर हो गया। और इसी तरह जो इसका 2 नंबर है वो लगेगा जी PIM। ये जी 2 नंबर PIM, ये लगेगा जी 2 नंबर पे लगाया 22 पिन में अप साइड 4 नंबर, 1 2 3 4। 22 पिन में अप साइड 4 नंबर, 1 2 3 4। ठीक है जी। और फिर इसी तरह 3 नंबर है जी। 3 नंबर है इसका VCC। अभी उस्ताद जी बस ये सब मैं गाड़ी का काम। आप इलेक्ट्रिशियन है ना सर? गाड़ी हमने चेक करवा अभी उस्ताद की चेक। 3 नंबर है जी VCC। ये कलर है, ये बेसिकली 26 पिन में 1 2 3 अप साइड पे 3 नंबर है जी, लेकिन 26 पिन जब बॉडी से आ रहा है तो इसका VCC इस नीले ग्रिप में है। नीले ग्रिप में 1 2 3 4 स्टेप हैं। चौथे स्टेप में 1 नंबर है जी। ठीक है जी। मैप सेंसर का ग्रिप कंप्लीट हो गया। शुक्रिया।